दोस्तों नमस्कार। यदि आपको खांसी आ रही है और बहुत ही ज़्यादा खांसी आ रही है, खांसते खांसते बलगम या फिर उल्टी की तरह हो जाता है, तो आप जो है एस्कोरिल प्लस सिरप का उपयोग करें। यह अरिस्टो का है, आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देगा और खांसी में आपको बहुत ही जल्द आराम मिल जाएगा। इसको आप 10 ml 3 टाइम, सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम पीजिए। आपको बहुत ही जल्द खांसी की समस्या से आराम मिल जाएगा। और सिरप को पीने के बाद आप केवल गुनगुना पानी पिए या तो पानी ही बिल्कुल ना पिए 10 से 15 मिनट तक। वीडियो में जानकारी आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, फॉलो ज़रूर करें। धन्यवाद।